पग पंकज बंदन पग पंकज बंदन सिमरो अंगद दोख निकंदन अमरदास गुर हृदय त्यावो हृदय त्यावो श्री गुरु रामदास गुण गावो श्री अर्जन विघ्नन के नाशक विघ्नन के नाशक श्री हर गोविंद शुभ सुमत प्रकाशक श्री हर राय नमो कर जोरी नमो कर जोरी गुरु हर कृष्ण मनाए बहोरी गुरु तेग बहादुर परम कृपाला परम कृपाला श्री गुरु गोविंद सिंह बेसाला तरों तरा पर पुन पुन सीसा पुन पुन सीसा बंदों बार बार जगदीशा जिसमें अमृत ज्ञान है माणक भगत बैराग श्री गुरु ग्रंथ साहिब उदद बंदों कर अनुराग एकंकार सतगुरु तेह प्रसाद सच होए वाहे गुरु जी की फतेह नम श्री वाहे गुरु साहिब जी चौपाई राग अलाप ऊच सुर न साथा पढ़त शब्द फिरही जगनाथा गमने जहां उजार महाना अपर मान मुख तेज देपाना राग अलाप ऊच सुर साथा सच्चे पातशाह गरीब नवाज दीन दुनिया दे मालक चबर शतर तखत दे मालक समरथ गुरु परतख गुरु दीन दयाल कृपाल अंतरजामी पूर्ण पार ब्रह्म परमेश्वर वाहेगुरु अकाल पुरख स्वरूप सच्चे पातशाह धन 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 सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज बड़े ही प्यार दे नाल सारी संगत दोवें हाथ जोड़ के उच्चारण करो जी धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज धन धन सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज सच्चे पातशाह जी की कृपा हुई है हजूर महाराज साहब जी दे पवित्र अस्थान ते आप सब संगतां सुभाईमान होए हो
ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਮਾਲਕ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਲੜੀਵਾਰ ਕਥਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਓ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸ੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸੁਭਾਏਮਾਨ ਹਨ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਪਰਖ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਪੁਰਾਤਨ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਹੀ ਰਿਸ਼ੀ ਮੁਨੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸ਼ਿਸ਼ ਆਪਣੇ ਚੇਲਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਤੱਕ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਅਗਲੀ ਜਮਾਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦਾ। ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ ਪਰਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪਰਖ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਈ ਕੌਤਕ ਮਹਾਰਾਜ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਲੈ ਲੈਣ ਨਾ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਫੇਲ ਹਾਂ ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਫੇਲ ਹਾਂ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਜਿਵੇਂ ਭਾਈ ਮੰਝ ਜੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਵੇਂ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਬਚਨ ਕੀਤਾ, ਭਾਈ ਮੰਝ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਏਗਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਰਾਂਗਾ। ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪ ਜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਨਾ ਲਓ ਅਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦਿਓ। ਉਂਝ ਇੱਕ ਪੰਗਤੀ ਹੈ ਵੀ ਪੂਰਾ ਨਿਆਂ ਕਰੇ ਕਰਤਾਰ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਿਆਂ ਪੂਰਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਪੂਰਾ ਨਿਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਰਮੁਖ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਿਆਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਬਿਰਧ ਹੈ। ਕੀ ਬਿਰਧ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਗਰੀਬਾਂ 'ਤੇ ਤਰਸ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਦਇਆ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਜਾਂ ਕੋ ਆਪਣੀ ਕਰੈ ਬਖਸ਼ੀਸ, ਤਾਂ ਕਾ ਲੇਖਾ ਨਾ ਗਣੈ ਜਗਦੀਸ਼। ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਕੀ ਹੈ? ਜਿਸ ਉੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਲੇਖਾ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਜੀ, ਭਾਵ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਔਗੁਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਗੁਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਤਰਸ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਲਓ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਿਆਂ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਆਪ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਵੈਸੇ ਮਿਹਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਿਓ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਪਰਖ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਲੰਗਰ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਦਿਹਾੜੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ, ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਚਲੇ ਗਏ, ਕੁਝ ਰਹਿ ਗਏ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਚਲੇ ਗਏ ਜੀ, ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਤਾਂ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਖਾਣ ਪਾਣ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਭੁੱਖ ਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸਿੱਖ ਬਹੁਤ ਸਵਾਏ ਸਵਾਏ ਜੇ ਰਹਿ ਗਏ, ਅਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਖੇਤੀ ਕਰਵਾਈ, ਪਰ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਹੁਣ ਇਹ ਟਿਕ ਗਏ ਆ। ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਲੰਗਰ ਦੇ ਭੰਡਾਰੇ ਖੋਲ੍ਹ ਦਿੱਤੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਹੁਣ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਛਕ ਲਓ, ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਛਕ ਲਓ। ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜਿੰਨੀ ਫਸਲ ਬਿਜਵਾਈ, ਪੱਕ ਗਈ, ਖਲਵਾੜੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਉਹ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਫਿਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਾੜ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ। ਕੁਝ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਏਡੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਰ ਕਿਵੇਂ ਸਾੜ ਦਈਏ। ਭਾਈ ਲਹਿਣਾ ਜੀ, ਧੰਨ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਡੋਲੇ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਲਵਾੜੇ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਜੀ, ਵੀ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣਾ। ਸੋ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਥਾ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਲੈਣ ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੀ ਟਿਕ ਸਕਦਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਵਾਰ ਵਾਰ, ਕਬੀਰ ਕਸੌਟੀ ਰਾਮ ਕੀ, ਝੂਠਾ ਟਿਕਿਆ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਮ ਕਸੌਟੀ ਸੋਸ ਹੈ ਜੋ ਮਰ ਜੀਵਾ ਹੋਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਦਇਆ ਕਰਨ, ਤਰਸ ਕਰਨ, ਔਗੁਣ ਹਾਰੇ ਹਾਂ, ਮਾੜੇ ਹਾਂ, ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਬਖਸ਼ ਲੈਣ, ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦੇਣ, ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦੇਣ। ਕਿਉਂ? ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਲਾਇਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਜੇ ਦਾਅਵਾ ਕਰੇਗਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਧੋਖਾ ਖਾ ਸਕਦਾ ਹੈ।
इसे करके भगत कबीर जी कहिंदे आ कहिंदे सिखा प्यारिया डरदा रह अजे जीवन रूपी जिहड़ी नाव है समुंदर विच पता ही नहीं कित्थे भुल हो जाणी है बंदे कोलों। इस करके माण कोई नहीं करना दावै दाजन होत है निरदावै रहै निसंग। सो महाराज कृपा करन बख्शिश करन। हुण महाराज ने अपने अगे सूर ते पिछे कुत्ते ला के ते महाराज ने एक आश्चर्य रूप जिहा बना लिया ते महाराज सच्चे पातशाह जंगल नूं तुर पे शिकारी वाला रूप धाणक रूप बनाया है। ते भाई लहणा जी महाराज सच्चे पातशाह जी दे पिछे पिछे जा रहे है, बाकी सारे वापस मुड़ गए है भी असीं तां नहीं इस रूप दे दर्शन कर सकदे। कुझ ते संगत जी महाराज नूं बुरे शब्द भी कहण लग पे सन भी दीवाने हो गए है महाराज। सो इस तरीके नाल महाराज ने फिर एक शब्द उचारिया कल दो पंक्तियां वाहिगुरु एक पदा आप जी ने सुनिया सी उहदा एक स्वान दोए स्वानी नाल भलके भौंक है सदा बयाल कूड़ छुरा मुठा मुरदार धाणक रूप रहा करतार। मैं पत की पंद ना करनी की कार हाँ बिगड़ा रूप रहा बिकराल तेरा एक नाम तारे संसार मैं एहा आस एहो आधार। प्यार नाल गज के कहो वाहेगुरु वाहेगुरु। महाराज सच्चे पातशाह गरीब नवाज जी ने यह शब्द जिहड़ा है यह उचारिया। हुण आपां इहदे तों अगे मुख निंदा आखा दिन रात इथों हुण कथा आरंभ करांगे। प्यार नाल सारी संगत गज के आखो सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी। फिर आखो जी सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी। श्री वाहे गुरु साहिब जी। मुख निंदा आखा दिन रात पर घर जोही नीच सनात। हजूर गरीब नवाज सच्चे पातशाह उच्ची राग दे विच अलाप के ये शब्द पढ़ रहे है ते तुरे जा रहे है। ते एक कल भी बेनती कीती सी संगत जी ये महाराज ने ठीक है अपने आप नूं आख्या है पर ये सानू भुलेखा है अपने आप नूं आख्या। असल विच महाराज ने साडे मनां दा हाल दस्या जी। मेरे वर्गे बंदे कथा करन वाले जां होर ज्ञान ध्यान सुनाउण वाले अपने आप नूं कुछ समझण वाले असीं इह समझ लैने आं कि इह ज्ञान ध्यान दूजिआं वास्ते है पर महाराज सच्चे पातशाह ने सारिआं दे मनां दा हाल दस दित्ता जी। महाराज सच्चे पातशाह दसदे मुख निंदा आखा दिन रात अपने आप ते गल ला के सानू समझाया भी अजकल मनुख दा हाल की है बंदा दिन रात निंदिया ही करी जा रहा जी निंदिया ही करी जा रहा। तुसीं वेख लो अजकल धार्मिक बंदे भी विरले ही बचे चे नहीं ते निंदिया दे शिकार होए पए सारे जी। एक दूजे नूं बुरा आखना ये आपो अपना दायरा जी जिहदा जिन्ना वड्डा दायरा और ये निंदिया भी उन्नी वड्डी हो जांदी जी। परिवार विच रहिंदे बंदे कदी किसे दी निंदिया करी जांदे कदी किसे दी निंदिया करदे क्यों एक दूजे दी एक दूजे नाल बणदी नहीं है जी तां निंदिया हुंदी है। ते जे साडी कोई निंदिया करे सानूं दुख भी लगदा। एक गुरमुख महात्मा दा बोल मैं आप जी नाल सांझा करदिआं उन्हां दी ना कोई निंदिया करदा हुंदा सीगा ते उन्हां निंदकां नूं ना देसी घिओ वंड के आए जी। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਮਿਹਨਤ ਬੜੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆ ਲਓ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਅਤੇ ਛਕਿਆ ਕਰੋ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਸਿਹਤ ਬਣਾਓ ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆ ਗਈ ਜੀ। ਬੰਦੇ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ ਦਿਨ ਰਾਤ ਹੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਦਾ ਦਿਨੇ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ ਰਾਤ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ। महाराज कहिंदे मुख निंदा आखा दिन रात कहिंदे भाई बंदा दिन रात निंदिया ही करदा रहिंदा है बुरा भला आखदा रहिंदा है। पर मैं हुण इत्थे दास साहब जी दे चरणां च इक बेनती करदे हां संगत जी
जिन्ना जप तप छेते निंदिया कीतिया जांदा है ना उन्ना शायद होर किसी वकार दे नाल छेती खत्म नहीं हुंदा। भगत कबीर साहब बड़ा वधिया एक दृष्टांत देंदे है, कहिंदे है मैनू माँ प्यो दे नालों निंदिया करन वाला ज़्यादा चंगा लगता है। क्यों चंगा लगता है? कहिंदे उहदा कारण यह है माँ प्यो ते मेरी सफाई करदे रहे हत्थां नाल, मेरी गंदगी हत्थां नाल धोंदे रहे है, पर जिहड़ा निंदक है ना यह अपनी जीभ नाल साफ करन दिया निंदगी गंदगी। हुणे दसो भी जीभ नाल साफ करन वाला वड्डा के हत्थां नाल? इस करके कहिंदे निंदा बाप निंदा महतारी। महतारी की हुंदा है? माँ। निंदक जिहड़ा है वह मेरा माँ प्यो है निंदा करन वाला। इस करके इहदे तों बचो, एक दूजे नूं बुरा आखण तों बचो। महाराज सच्चे पातशाह कृपा करन। महाराज कहिंदे अरड़ आवै बिल लावै, निंदक अपना कीता पावै निंदक। फिर निंदक दी गल महाराज ने बाणी च बड़ा आख्या, निंदक का मुख काला होआ दीन दुनिया कै दरबार, हर हर लीने संत उबार, हर के दास की चितवै बुरियाई तिस ही को फिर मार। सो महाराज बंदे नूं समझाउंदे, कहिंदे बंदे की करदे आ दिन रात मुख तो निंदिया करदे आ, पर घर जो ही नीच सनात। फिर संगत जी पराए घरां दे वल ध्यान करना, लोभ करना, उहदे को इन्ना पैसा है, उहदे को आह चीज़ है, उहदे को आह चीज़ है, लोभाद दृष्ट पर ग्रहं। पराए घरां विच ध्यान रखना, पराए दे सुखां नूं वेख के दुखी होई जाना, कमीना पन करना, नीच करना। माफ करियो मैं फिर कहन लगा है, गुरु नानक साहब दी तरीका वेखो अपने ते टका के सानू समझाउंदे है जी, उत्तम पुरख च हो के गल करदे। हाँ जी, काम क्रोध तन वस है चंडाल। फिर शरीर दे विच दो चंडाल वसदे है वड्डे, एक काम है ते दूजा क्रोध है। काम क्रोध जेडे है ये सा संगत शरीर नाश करदे है, शरीर नू वधन नहीं दिंदे। काम क्रोध काया को गल है, ज्यो कंचन सुहागा ढल है। ये कहन लगे मेरे शरीर विच चंडाल वसदे है, भाव बंदे दे शरीर विच चंडाल वसदे है। तानक रूप रहा करतार। हे करतार, इस तरीके दे नाल बंदे ने तानक रूप बनाया होया, शिकारी दा रूप बनाया होया। हुण फिर सुनियो केड़े केड़े अवगुण ने बंदे विच, एक ते दिन रात निंदिया करनी, पराए घरां वल ध्यान रखना, ये नीचपन है, नीचपन कमीनगिरी है। काम क्रोध भी बंदे दे शरीर विच ने, ये चंडाल ही वाहिगुरू ये चंडाल ने, ते कहन लगे इस तरीके नाल बंदा शिकार करदा दूजिआं नूं भरमाउंदा है। हुण आपां कथा सुन रहे हां ते मैं भी ध्यान मारदा ते आपां भी ध्यान मार लईए सारे, गुस्सा भी साडे विच हैगा ते काम भी हैगा जी। गुस्सा इन्ना भयानक है संगत जी, जदों सानू आ जांदा ते बंदे दा चेहरा जिहड़ा उह करूप हो जांदा जी। सो महाराज कहिंदे इह शिकारी रूप ही है। हाँ जी, फाही सुरत मलूकी वेस, हौ ठगवाड़ा ठगी देस। अगो महाराज धन गुरु नानक देव साहब सच्चे पातशाह दसदे है, कहिंदे फाही सुरत मलूकी वेस, वेखण नूं ते बड़ा शरीफ लगदा जी बंदा। हाँ जी, वेखण नूं ते देवता जी बड़ा भोला, पर नीत की हैगी है भी होरना नूं फला फसावां जी। फाही सुरत, सुरत की है भी लोकां नूं फसाईए किवें, ते वेस मलूकी बनाया होया। हौं ठगवाड़ा ठगी देस, इस तरीके नाल कहन लगे ठग बनिया ते लोकां नूं ठगण दा ही मुख कम बनाया होया जी बंदे ने।
बड़े बड़े बंदे वेखो भोले नहीं भोले मुखों बड़े भोले ते उन्हां दे भोले पन च जिहड़ा फस जांदा उह ठगिया जांदा जी। हाँ जी खरा सियाणा बहुता भार फिर सियाणप दा भी बोझ लै के फिरदा अपने ते बहुती सियाणप भी बंदे दे दिमाग ते भार ही हैगा जी भार ही हैगा। वह बाबा कबीर साहब जी की बाणी है उहदे विच प्रमाण दिता धन धन भगत कबीर साहब जी ने कहिंदे एक घर नूं अग लग गई जदों अग लगी ते उस घर दे विच जिहड़े बाकी जी ही उह ते निकल गए जी वी अग लगी है निकल गए इत्थे रवांगे ते मरांगे। कहिंदे इक जिहड़ा बहुता सियाणा ही ना ਉਹ ਗਿਆਨ ਘੋਟਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਜੀ ਇਹ ਅੱਗ ਕਿਵੇਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਅੱਗ ਕਿੱਥੋਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ ਇੱਧਰ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਗਿਆਨ ਬਹੁਤਾ ਹੀ ਝਾੜਦਾ ਰਿਹਾ ਆਪਣੀ ਸਿਆਣਪ ਝਾੜਦਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅੱਗ ਉਹਨੂੰ ਸਾੜ ਦਿੱਤਾ ਅੱਗ ਨੇ ਜੀ। ਖਰਾ ਸਿਆਣਾ ਬਹੁਤਾ ਭਾਰ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤੀ ਸਿਆਣਪ ਹੈ ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬਹੁਤਾ ਜਿਹੜਾ ਚਲਾਕ ਹੈ ਸਮਝੋ ਇਹ ਭਾਰ ਹੀ ਚੁੱਕਿਆ ਬੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਿਆਣਪ ਨਾਲ ਹੀ ਬੰਦਾ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਆਪਣੇ 'ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਪਾਪ ਕਰਦਾ ਜੀ ਬੰਦਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਧਾਨਕ ਰੂਪ ਰਹਾ ਕਰਤਾਰ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਵਾਲਾ ਰੂਪ ਹੀ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਜੀ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਵਾਲਾ ਹੀ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਮਾਫ਼ ਕਰਿਓ ਬਾਣਾ ਧਰਮ ਦਾ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੱਗਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਉਂਦਾ ਉਹ ਧਾਰਮਿਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਉਹ ਠੱਗ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਧਾਨਕ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਬਾਣਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦਾ ਬਾਣਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਦੀ ਕਥਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਮਾਤਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਵਾਕਈ ਸੱਜਣ ਬਣਾਇਆ ਪਰ ਨਾਮ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਉਹਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਣਾ ਸੱਜਣਾ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਠੱਗੀ। ਸੋ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਹੈ ਐਸੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜਾਤਾ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਆਪ ਬੰਦਾ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰਦਾ ਪਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੱਤ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਅੱਗੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਵੇਖੋ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿੰਨੀ ਨਿਮਰਤਾ ਵਾਲੇ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਐਸੇ ਬੋਲ ਬੋਲਿਆ ਕਰੋ ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਜਾਤਾ ਹਰਾਮ ਖੋ ਕੋਈ ਚੰਗਿਆਈ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਚੰਗਿਆਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਹਰਾਮ ਖੋਰੀ ਕਰਨੀ ਸ਼ੱਕ ਕੇ ਹਰਾਮ ਕਰਨਾ ਹਰਾਮ ਖੋਰੀ ਕਰਨੀ। ਅੱਗੇ ਫਿਰ ਪੜੋ ਹਉ ਕਿਆ ਮੋਹ ਦੇਸਾ ਦੁਸ਼ਟ ਚੋਰ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਨੇਕੀ ਦੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਹੇ ਸਵਾਮੀ ਮੈਂ ਦੁਸ਼ਟ ਚੋਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਵਾਂਗਾ। ਸੰਗਤ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਭੁਲਾ ਦੇਵੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਮੁੱਖ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਨਿਮਰਤਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਭੁਲਿਆ ਦਿੱਤੀ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਚਲੋ ਕਈ ਤਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰੇ ਬੜੇ ਹੀ ਚੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠਣ ਵਾਲੇ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਫਿਰ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਉੱਥੇ। ਮਨ ਰਾਮ ਸਿਮਰ ਪਛਤਾਏਗਾ ਪਾਪੀ ਜੀਰਾ ਲੋਭ ਕਰਤ ਹੈ ਆਜ ਕਾਲ ਉੱਠ ਜਾਏਗਾ ਅਤੇ ਇਸੇ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿਆ ਮੁੱਖ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਖ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੁਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ। ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਪੰਕਤੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਬੜੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਹੈ ਦੋਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇੱਕ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ
एक नानक नीच कहै वीचा। असल च जिहड़ा नीच शब्द है इहदा अर्थ है निमाणा। कहन लगे मैं निमाणा ये विचार करके दसदा हाँ। उंज गुरमुख प्यारे भावना वाले जिहड़े सिख है वह फिर जपजी साहब के पाठ विच भी यह पंक्ति आउंदी है ना, इत्थे विचार है उत्थे विचार है। इत्थे लिखिया नानक नीच कहै विचार, ते श्री जपजी साहब च लिखिया नानक नीच कहै विचार। ते भावना वाले सिख जिहड़ा भावें अर्थ निमाणा ही है पर भावना वाले शब्द सिख जिहड़े है ना वह नानक ते नीत नूं वखो वखरा कर देंदे है कि महाराज दे नाम नाले शब्द ना आवे। उवें व्याकरण अनुसार साध संगत जी नीच दा अर्थ निमाणा है। महाराज कहिंदे मैं निमाणा वाहिगुरू जी दे अगे विचार करके बेनती करदा हाँ। तानक रूप रहा करतार, हे करतार हे वाहिगुरू, इस तरीके नाल बंदे ने शिकारी दा रूप बनाया होया, शिकारी बनया पिया। और वेख लो सच्ची गल च मैनू माफ कर दियो, अज बहु गिणती संसार विच मनुखां दे रूप विच शिकारियां दी हैगी है जी, शिकारियां दी हैगी है। हर एक बंदा दूजे नू भरमाउण विच लगा, फसाउण विच लगा, इहनू फसा के इहदे कोलों माया लै लईए, इस तरह कर लईए, शिकारी बिरती है शिकारी। जरूरी नहीं किसी नू मारना ही शिकार हुंदा है। आ वेख लो निंदिया चुगली करनी, काम क्रोध विच प्रवीण होना, यह भी शिकार ही हैगा है जी। ठगी मारना यह भी शिकार ही हैगा, गुरु नानक साहब कहिंदे। हाँ जी, चौपाई राग अलाप ऊच सुर साथा, इस तरीके नाल उच्ची सुर विच राग अलाप के पढ़त शब्द फिर ही जगनाथा, ते जगत दे मालक धन गुरु नानक साहब जी शब्द पढ़ते तुरे जा रहे जी। तानक रूप रहा करतार, तानक रूप रहा करतार, नाले ब महाराज पढ़ते है तेरा एक नाम तारे संसार। शब्द उच्ची उच्ची पढ़ते महाराज जा रहे हैं। गमने जहां उजार महाना, एक थां ते उजाड़ सी जी, उजाड़ आसे पासे कोई होर नहीं सी, महाराज उत्थे पहुंचे। अपरमान मुख तेज दे पाना, ते महाराज गरीब नवाज जी दे मुख ते बड़ा ही तेज प्रकाश, मुख विचों प्रकाश बाहर आ रहा जी। उग्र स्वरूप न जाए बेलोके, सनमुख रव ज्यों दृष्टि रोके। साध संगत जी जिवें सूरज दे सामने होण ते बंदे दियां अखां बंद हो जांदियां जी। आ कोई लाइट ही है, इहदे नेड़े जा के एक रस नहीं बंदा वेख सकदा, ते सूरज नूं किवें वेखेगा। कहिंदे इसे तरां महाराज तां सूरजां दे सूरज हन, नमो सूरज सूरज। कहिंदे महाराज जी दे वल जदों कोई बहुती निगाह ना वेखदा अखां बंद हो जांदियां ने। हाँ जी, इस बिद केतक काल बितायो, महाराज इस तरीके नाल उजाड़ विच जाके पहुंच गए हन, कुछ समा लंघ गया। हाँ जी, बच लहणे कर जोर अलायो, भाई लहणा जी महाराज सच्चे पातशाह जी नूं हथ जोड़ के बेनती करन लगे है। सुनो प्रभु जो सांग आरंभा, हे महाराज सच्चे पातशाह, महाराज ये जेड़ा सांग तुसी आरंभ कीता, महाराज ये जेड़ी लीला तुसी महाराज विखा रहे हो सानू, सर्ब बिलोकत भय अचंबा, महाराज आप जी दी ये लीला वेख के ते सारे हैरान ही हो गए है, अचंबे हो गए। अगे भी लीला महाराज विखाउंदे ही आ, रुखां नालों मठियाईयां झाड़ देंदे आ, पर महाराज जिहड़ी इह लीला है इहनूं वेख के ते सारे हैरान ही हो जांदे है। हाँ जी, होए अधीरज त्यागियो साथा, महाराज इसे करके सिख धीरज रहत हो गए है, ते महाराज कई ते साथ छड्ड के भी चले गए है। हाँ जी, अब को दही संग हे नाथा, ते वेखो महाराज आप जी दी इस लीला करके हुण कोई नाल ही नहीं आया अपने। हाँ जी, एक मैं रहे हो सो जाओ ना कभी, पर महाराज मैं नहीं जाना तुहानू छड्ड के,
मैं नहीं जा सकता तुहानू छड़ के। हाँ जी, देहो कसोटी सह हो सब ही। महाराज तुसीं जेहो जी मर्जी कसौटी लाई चलो, पर महाराज मैं तुहानू छड़ के नहीं जा सकता। हाँ जी, तन मन बेच प्रेम लिए मोला। महाराज सतगुरु जी, महाराज मैं तुहाडा मुल खरीदया होया सेवक हाँ, मुल खरीदया होया, मुल खरीदी लाला गोला, किन्ना प्यार होएगा सतगुरु जी दे नाल। हाँ जी, तज हो के हन हो मोल को गोला। सच्चे पातशाह मर्जी तुहाडी है, तुही मैनू छड़ना जां रखना, पर मारा मैं ते मुल खरीदया होया, मेरी अपनी कोई मर्जी नहीं है। मारियो चौहो मुर दीजै मारी। चाहुंदे हो मारना चाहुंदे हो ते सच्चे पातशाह भावें तुही मैनू मार भी दियो। उर भावै तौ राख जिवारी। जे महाराज मैनू रखना चाहुंदे हो ते सच्चे पातशाह मैनू रख भी लो, हुण मेरे वर्गा शब्द ते पढ़ लेगा वाजे ते, अब हम चली ठाकुर पहहार, जब हम शरण प्रभु की आई, राख प्रभु भावें मार। पर संगत दी अवस्था नहीं हुंदी, अवस्था ते भाई लैणा जी दी है। वेखो सच्चे मनो महाराज नूं कह रहे हैं, महाराज भावें रखना रख लो, मारना मार दियो। तुमरे हित बिनसै तन मेरो। किन्ना प्यार है भाई लैणा जी नूं गुरु नानक साहिब जी दे नाल। हे महाराज सच्चे पातशाह, जे तुहाडे करके मैं मेरा शरीर खत्म हो जावे, मेरी मृत्यु भी हो जावे, बड़े भाग अपने तब हेरो। महाराज मैं अपने बड़े भाग जाणागा, मैं अपने बड़े भाग जाणागा। यह लालस उर रहै सदाई। महाराज मेरे सगों मन विच तां एहो लालस हुंदी है, मेरे मन विच तां एहो ही चाह है। हेत तुम्हारे तन बिनसाई। की महाराज मैं तुहाडे वास्ते अपना शरीर भी त्याग दियां। गज के आखो वाहेगुरू वाहेगुरू, फिर आखो वाहेगुरू वाहेगुरू। किन्ना वड्डा किन्ना ज्यादा प्यार है महाराज नाल। इह गल्लां बातां वाला नहीं चाहगा, मेरे वर्गा कथा सुना के छुट्टी, किन्ना ज्यादा प्यार है। हाँ, हृदय न भरमो पिख कब के ही। हाँ, अब क्यों सांग अरंभियो एही। महाराज कृपा करो मेरे मन विच कदी भरम ना पैदा होवे। हृदय न भरमो कब पिख कब के ही। महाराज तुहाडे कई रूप वेखे, मेरे मन च भरम नहीं आया, ते महाराज पर कृपा करो, आप जी ने यह लीला हुण की आरंभी है। हाँ जी, सुनत श्रोण इस दिस कर नैना। महाराज गरीब नवाज जी ने जदों सुनिया ते अपने नेत्रां नाल भाई लैणा जी दे वल देखिया, सच्चे पातशाह ने नेत्र उधर कीते। नरक निवारण बोले बैना। अपने सेवकां नूं नरकां दे विचों कढ़न वाले, नरकां विच ना पैण वाले, नरकां तों बचाउण वाले महाराज गुरु नानक साहिब जी बोले। इउं ही अब हमरे जीए आई। महाराज कहिंदे लैणिया साडे मन विच इस तरां दी आई है, असी इसे तरह ही करना है। मानव पास ना मोहे सुहाई। हुण सानू किसे मनुख नाल कोई काम नहीं है, मानव पास मेरा कोई सुहा नहीं है, कोई सानू काम नहीं है। हाँ जी, तैं क्यों अबह बिलंब लगाई। महाराज ने दृष्टि पा के क्या, महाराज कहिंदे लैणिया तू क्यों देरी लाई है। हाँ जी, हटहो संग ते जाहो पलाई। साडा संग छड़ दे ते साडे नालो दूर चले जा, साडे तो दूर चले जा। बचन मान नह निकट रही जा। महाराज ने दृष्टि पाई हुई है ते दृष्टि पा के कह रहे लैणिया साडे लागे ना खलो, दूर चले जा। साथ छोड़ के गमन करी जा। साथ छड़ दे ते साडा साथ छड़ के इथों चले जा। वेखो उजाड़ विच सतगुरु खलोते बचन कर रहे हन। सुन लहणे विचार कर जोरे। लैणा जी ने विचार कीती, हाथ जोड़ के सच्चे पातशाह जी नूं बेनती कीती। गुरु रजाए अमोर सो मोरे। कहन लगे महाराज तुहाडी रजा नूं मैं मोड़ नहीं सकदा, किन्ना प्यार होएगा।
अरदास करो सतगुरु अगे महाराज आप कृपा कर दियो ये प्यार दा किणका सानू दे दियो। लैणा जी हाथ जोड़ के कहिंदे महाराज मैं तुहाडा हुक्म मोड़ नहीं सकदा, सिर पर धरो सदा मैं आछे, जो तुसी कहो मैं उन्हूं अपने हित विच मन के सिर ते रखदा ओ गल मनदा हाँ। अस कह गमने ओ लहना पाछे, ये कह के ते लैणा जी पिछे चले गए जी, थोड़ा पछां अटके। हाँ जी, प्रभु बेलोक ताहे की ओरी, महाराज गरीब नवाज तन गुरु नानक साहब जी ने जांदिया वेख्या लैणा जी नूं। हाँ जी, कहियो के उचरै बचन बहोरी, ते महाराज ने जांदिया नूं वेख के ना फिर बचन कीता लैणा जी दे नाल। हाँ जी, हट जे पिखै नैन इत लावै, तौ तू अपना कीता पावै। महाराज कहिंदे लैणिया हुण जे तू पिछे मुड़ के साडे वल वेख्या ते अपना कीता आप ही पावेंगा फिर। हाँ जी, ठांड ना होया हमरे नेरे, ठांड ना हुई है हमरे नेरे, महाराज कहिंदे साडे नेड़े भी खड़ा ना हो होना। हाँ जी, भाजे जहो ना आवहो फेरे, भाजे जहो ना आवहो फेरे, भाजी जा महाराज कहिंदे। कैसा रूप है, कैसी लीला महाराज सच्चे पातशाह जी दी। संगत जी गुरु साहब की हर लीला च राजी रहना चाहिए। हाँ जी, बचन सुनत लहना तब तायो, सुन के बचन ते भाई लहना जी उस वेले वापस चले गए। पाछे को नह नैक लखायो, ते पाछे को नह नैक लखायो, पिछले पासे फिर दोबारा नहीं वेख्या जी, बस चुप करके तुर पे। हुक्म भी मनना जरूरी है। रार माहे ज्यों पाजी सैन, ते जिवें जंग विच फौज भज उठदी है ना, कवि संतोख सिंह जी दसदे है, सब कट गई आयो सुध दैन, जिवें सारी फौज मर गई होवे ते खबर देण लई कोई भज्या आउंदा है, इसे तरह भाई लैणा जी भज गए वापस जी। माफ करियो बारी तौर ते शब्द कहना पै रहा है, क्योंकि कवि संतोख सिंह जी ने दृष्टांत ऐसा लिखिया, पर भाई लैणा जी वापस आउण नूं ते जित नहीं करदा, पर गुरु दा हुक्म मनना ही सिखी है। त्यों लहणा दौरे पुर आवा, लैणा जी दौड़ के आके अपने नगर श्री करतारपुर साहब विच वापस आ गए। मग मैं ठांड ना हूं रहावा, मग मैं ठांड ना कहूं रहावा, संगत जी रस्ते च किते नहीं खलोते ना पिछे मुड़ के वेख्या जी। हाँ जी, कितक सिख बैठे पुर माही, जदों श्री करतारपुर साहब विच पहुंचे कुछ सिख धर्मशाला विच बैठे सन जी, कट्ठे हो के विचार कर रहे सन, पता नहीं महाराज कैसी खेड खेड रहे है। हाँ जी, जिनको मोह सदन धन नाही, साध संगत जी जिन्हां दा घर ते धन ना कोई मोह नहीं सी, वो सारे सिख उत्थे बैठे हुए सन। हाँ, सो लहणे के टिग चल आए, उन्हां वेख्या लहणा जी वापस आए है, वो कठे हो के भाई लहणा जी दे कोल आए। पूछत कस तब हाल बिहाए, कहन लगे दस भाई तू नाल गया सा, तेरे नाल की बीती है। हाँ जी, श्रम सीकर आनन पर आए, थकावट करके तेरे चेहरे ते वेख पसीने दियां बूंदा कठियां होईयां। हाँ जी, चढ़े सुवास क्यों ऐसे ताए, और सा ना सा मिल नहीं रहा, सा चढ़िया होया बड़ा। हाँ जी, दीजे सुध श्री गुर की जैसी, भाई लैणा जी सानू सतगुरु जी दी सुध दियो, महाराज किथे हन, तुझ सो वरती कही है कैसी, तुहाडे नाल की वरतारा वरत्या, सानू ये गल दसो। सुन लहने सब सिख बिठारे, भाई लहना जी ने सारे सिख बिठाए जी, फिर ते सारियां नू बिठा के हित सो तिन के चरण पखारे, ते बड़े प्यार नाल ये गल कहन लगी, सारे सिखा नू प्यार नाल कहिंदे है। हाँ जी, लगे ओ सबोध करन गत वानी, हाँ जी, मृदुल मधुर कह सीतल बानी, बड़े मिठे बचना विच सिखा नू ना भाई लैणा जी हुण सिख्या देण लगे श्री गुरु अंगद देव साहिब। संगत जी ये बचन बड़े ध्यान नाल सुनन वाले है,
क्योंकि जिथे साखी है उथे सिखिया भी है। सारे सिख बैठे भाई लैणा जी विचकार बैठे है, सिख थके सन चरण धोते ते हुण प्यार नाल बचन सुनाउण लगे है। महाराज सच्चे पातशाह दे बड़े ध्यान नाल सुनियो। दोहरा कली काल नर तार बे रूप तरा करतार। कहन लगे सिखो कल युग दे विच मनुखां नू तारण वास्ते मेहमा करतार ने आप ही ये रूप तारण कीता है। मनुखां नू तारण वास्ते, सानू तारण वास्ते ते नाम महाराज ने अपना धन गुरु नानक साहब जी रखाया। हाँ जी, नह मानुख सम जान कै परम हो हृदय मजार। बस अज इतिहास की कथा सुनदियां करदियां जेडे शंका करदे है यो ही पंगा पैंदा है, यो ही प्रॉब्लम क्रिएट हुंदी है जेडी भाई लैणा जी मना चो कढ़ रहे है। पता की कहिंदे है, कहिंदे सिखो मेरे गुरु नानक साहब नूं मनुख ना समझो, किते मनुखां वर्गा ना समझो, ते मनुख समझ के किते भुलेखे विच ना पै जायो भी महाराज किहो जिहा रूप बना लिया। कईआं दे मन च भरम पैदा हो गया सी ना, हुण वी जदों कथा हुंदी है कई कहिंदे किवें हो सकदा, क्यों? क्योंकि उह गुरु नानक साहब नूं मनुख ही समझदे है। हांजी, चौपाई श्री परमेश्वर को अवतार। भाई महाराज तां श्री परमेश्वर दे अवतार हन। अपर ना लखो सो मोख उदारा। होर नहीं कोई मुक्ति दाता इस समय धरती ते है, जे कोई मुक्ति दे सकदे है ते धन गुरु नानक साहब महाराज ही दे सकदे है। सर्ब नरन के परखन हेता। बाकी ये ते सारे मनुखां नू परखन वास्ते ठट्यो सांग बेदी कुल केता। महाराज ने लीला रची है, लीला कर रहे है महाराज परखन वास्ते सानू सारिआं नू। हांजी, हम तुम बेचियो जीव अगारी। हांजी, चाहे राखै भावै मारी। ते वेख लो भाई लैणा जी सारिआं नू सिख्या दिंदे, कहिंदे भाई असीं तुसीं तां जीव सारे विके होए आं सतगुरु अगे, भावें महाराज सानू चाहे रखण चाहे मार देण उहनां दी इच्छा है। हांजी, जिन को दे चुके सरबंसा। भाई इक वार जिहनूं सरबंस ही अपना दे दईए, जिन्हों सारा सरबंस दे जाइए, पुन तिनके कृत मैं क्या संसार। फिर ओदे काम च शक नहीं करीदा, भरम नहीं करीदा, अरदास करियो महाराज शंका ना पैदा हो जाए मन च, श्रद्धा रवे सदा। हाँ जी, अब जे श्री गुर इत देश आवै। कहन लगे भाई जे हुण महाराज इस पासे आउण ना। हाँ जी, और सांग करके दिख रावें। जे महाराज हुण कोई होर सांग रच के सानू विखाउण, कोई होर लीला करन महाराज, परमोह नह कैसी बिद होए। ते फिर सिखो मेरे प्यारियो, मेरे भरावो, बस एक गल दी चिंता रखियो भी साडे मन च शरदा रवे, शंका ना पैदा होवे, किते भरम च ना पै जिओ। हाँ जी, सीस जाए जामन देहो सोए। वाह वाह वाह, वेखो भाई लैणा जी की कह रहे, कहिंदे सिर भी जांदा है ना ते जान दिओ, पर गुरु नानक साहिब ते शंका ना करियो, शंका ना करियो, सिर जांदा है जा लैण दिओ। हाँ जी, भई आदत परखन रीति। शुरू तो ही जेडे रिखी मुनी है ਉਹ ਆਪਣੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਖਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰ ਇਹ ਕੁਛ ਨਈ ਨਾ ਕੀਤੀ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੁਝ ਨਵੀਂ ਥੋੜੀ ਰੀਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨਵਾਂ ਪਰਖਣ ਲੱਗੇ ਹੈ, ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਪਰਖਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਗਾਧ ਤਨੇ ਪਰਖਿਓ ਹਰ ਚੰਦਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਵੇਂ ਗਾਂਧ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਵਿਸ਼ਵਾਮਿੱਤਰ ਨੇ ਰਾਜੇ ਹਰੀ ਚੰਦਰ ਦੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਲਈ ਸੀ। ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਸਾਖੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਰਾਜਾ ਹਰੀਸ਼ ਚੰਦਰ ਦੀ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਰ ਸੱਤ ਨਾ ਡਿੱਗਿਓ
लहयो परम आनंदा हरिश्चंद्र राजा अपने सत तो नहीं सी डिगया। अपने पुत्र दे संस्कार वास्ते अपनी पत्नी कोलों उन्हें साध संगत जी पैसे मंग ले सन भी पहला कुछ रख ते फिर संस्कार करन देंगा। बड़ी वड्डी साखी है जिवें हरिश्चंद्र राजा अपने प्राण तो नहीं डिगया अपने सत तो नहीं डिगया। हेत कपोत मास निज दीना त्रित तर तब नृप पद सुख लीना। शिव जी राजे ने कबूतर वास्ते अपना निजी मास भी दिता सीगा पर उन्हें सत रखिया दसिया से भी ये पट दा मास खांदा दिता राजे ने ते धीरज धार के फिर उन्हें राजे की पदवी ते सुख लिया सी वो डोलिया नहीं सी। मोर तुज नृप भगत मत पीनी जिवें राजा मोर तुज राजा होया एदी मत हमेशा भगती विच भिजी रहिंदी सी। हाँ जी सही कसौटी जो प्रभ दीनी परमेश्वर ने कसौटी भी लाई उन्हों पर राजा मोर तुज ने ओ कसौटी सह लई। बड़िया लम्मिया लम्मिया कथावां ने जे समा करन लग पे इधर लाउन लग पे कथा सुनाउन लग पे समा बड़ा लग जाना। हाँ जी और कथा कह बहु समझाए भाई लैणा जी ने इस तरीके नाल अपने प्यारियां नू होर कथा सुनाई। हाँ जी तीन महूरत तबे बिताए ते की सिख्या दिती कथा ए सुनाई जे सिर भी जांदा ते जान दियो पर गुरु नानक साहब ते शंका ना करियो प्यारियो शंका ना करियो। शंका काम बगाड़ देंदा है श्रद्धा काम सवार देंदी है। शंका बगाड़ दा श्रद्धा सवार दी है। शंका गुरु तो दूर ले जांदा है श्रद्धा सतगुरु जी दे नेड़े ले आउंदी है भरोसा नेड़े लैके आउंदा है। इस तरीके नाल बचन करदे आ तीन पैर जेड़े है वाहेगुरु तीन महूरत जबै बिताए साध संगत जी तीन पैर जेड़े है महूरत समा तीन घड़ियां महूरत जदों लंघ गईयां तेह छिन चल आए श्री नानक उस समय धन गुरु नानक देव साहब सच्चे पातशाह आ गए उथे। हाँ जी उठे सिख अवलोक अचानक हुण बचन सुने सन सिखां दे मन च शरदा पैदा हुई सी। बचन भी कहे अधूरे कोलों थोड़ी सुने भाई लैणा जी पूरन सिख ने ते सारे सिख महाराज दे दर्शन करके उठ खलोते हाथ जोड़े बंदहे हाथ बंदना करही हाथ जोड़ के नमस्कार कीती सारे सिखां ने महाराज जी नू पै अचरज जुत बचना उचरही पर डर रहे है सारे ते डरदिया ना कोई बचन नहीं करदा महाराज नाल। हाँ जी गुर के कट मह तांबर कुपीन महाराज सच्चे पातशाह जी दे लक नाल लाल रंग दी लंगोटी बजी हुई है। हाँ जी कुलहा सीस पर कुतका लीन सिर ते साध संगत जी कुलहा पाया है हाथ विच महाराज ने कुतका भाव डंडा लिया है ए रूप महाराज जी ने अपना बनाया है। और दकूल ना ऊपर कोई होर कोई वस्त्र मेरे मालक गुरु नानक साहब जी ने नहीं धारण किया होया जिन बहु नर की दुरमत खोई मेरे महाराज सच्चे पातशाह सतगुरु जी ने बणियां दी पैड़ी मत दूर की है। हाँ जी जब सिख चरणन पर सिर धार है हुण नवा ही महाराज ने स्वांग आरंभिया जदों सिख महाराज दे आके चरणा ते सिर रखदे आ ना मत्था टेकदे आ कुतका एक पीठ मह मार है ते महाराज सच्चे पातशाह एक लक ते डंडा मारदे उहनां दे जिहड़ा मत्था टेकण आउंदा इंज ही करदे हुण माफ करियो थापड़ा मिले ते मेरे अरगे सारे मत्था टेकण जदों डंडे वजदे फिर नहीं कोई मत्था टेकदा। अचरज भए तूशनी ठानी सिख सारे हैरान ने भी ये की खेड महाराज वरता रहे पर चुप हन। हाँ अलख गति कुछ जाए ना जानी ए महाराज दी अलख गति है कुछ जानी नहीं जा सकती सबके इसी प्रकार प्रहारे ते महाराज ने सारिया नू इंज डंडे मारे। हाँ जी बहरो श्री मुख बचन उचारे फिर महाराज ने ना इस तरह बचन किया धन गुरु नानक साहिब जी ने दोहरा
क्यों बैठे तुम कौन हो गम नहो निज निज ताए। महाराज कहते भाई तुसी कौन हो क्यों बैठे हो जाओ अपने अपने घर जाओ अपनी अपनी थावां ते। काज तुम्हारो नह कशु तूरन निकसह ताए। तुहाडा इत्थे कोई काम नहीं है महाराज कहते जाओ इत्थों निकल जाओ चले जाओ। थोड़ा वीर रस विच महाराज ने बचन किया। चौपाई डरत जोर कर सिखन पाखा। सिख डरन फिर इस रूप तो ते डरदियां डरदियां ना हाथ जोड़ के महाराज सच्चे पातशाह जी नूं गुरु दे प्यारे कह रहे है। हम तुमरे सिख पे गत कांखा। हे महाराज मुक्ति देण वाले सच्चे पातशाह मुक्ति लैण वास्ते अहीं तुहाडे सिख बणे आ महाराज अहीं तुहाडे सिख हां। जब है सिख को नाम सो ले ते जदों कोई कहे कोई कहंदा ना महाराज मैं सिख आ। हां जी कुत्का एक पीठ मह दे महाराज एक डंडा होर मार दे उन्हों दी एक डंडा होर मार दे। हां जी अस गत श्री गुर की सब देखा। जदों महाराज दी ए स्थिति सारियां ने देखी ए अवस्था देखे भागे मन भै भयो वशेखा। ते मन विच कई ते डर के भज ही गए जी उथां कौन डंडे खावे। हां जी ईखत ही बैठे रह गए पर बहुती मेर वाले बहुती कृपा वाले बहुते भरोसे वाले ਭਾਵੇਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਸਨ ਪਰ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਉਹ ਡੰਡੇ ਵੀ ਖਾ ਰਹੇ ਪਰ ਜਾ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ ਤਿੰਨ ਸੌ ਪੁੰਨ ਪੁੱਛਤ ਪ੍ਰਭ ਭਏ ਮਹਾਰਾਜ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ ਕਬ ਕੇ ਸਿੱਖ ਬਣੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਸਿੱਖ ਬਣੇ ਹੋ। ਦੇਹੋ ਬਤਾਏ ਨਾ ਲਾਵਹੋ ਦੇਰੇ ਛੇਤੀ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ ਦੇਰ ਨਾ ਲਾਓ। ਸੁਣ ਕੇ ਸਿੱਖਣ ਬੈਨ ਅਲਾਏ ਸੁਣ ਕੇ ਸਿੱਖ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹੈ ਤਬ ਕੇ ਜਬ ਆਪ ਬਣਾਏ। ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਰਗੇ ਭਾਈ ਸਧਾਰਨ ਜੀ ਜੈਸੇ ਭਾਈ ਜੋਧ ਜੀ ਜੈਸੇ ਔਰ ਸ੍ਰੀ ਲਹਿਣਾ ਜੀ ਜੈਸੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਉਦੋਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖ ਬਣਾਇਆ ਮਹਾਰਾਜ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ। ਰਾਵਰ ਕੋ ਪਰਵਾਹ ਨਾ ਕੋਈ ਸਰਨ ਪਰੇ ਹਮ ਚਾਹੇ ਦੁੱਖ ਖੋਈ। ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਬੇਪਰਵਾਹ ਹੋ ਬੇਪਰਵਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਅਸੀਂ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਪਏ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਦੂਰ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਹਾਂਜੀ ਕਹਤੇ ਕੰਪੈ ਬਚਨ ਨਾ ਆਵੇ ਹੁਣ ਸਿੱਖ ਬਚਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਕੰਬੀ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਡਰਦੇ ਬਚਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪਰ ਕੰਬ ਰਹੇ ਆ ਬਹੁਤੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਤੇਜ ਦਿਪਤ ਸੋ ਸਹਿਓ ਨਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਮੁਖ ਚੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਨਾ ਉਹ ਸਹਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹਾਂਜੀ ਸੁਣਹਿ ਪ੍ਰਭੂ ਪੁੰਨ ਕੁਤਕਾ ਮਾਰ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਖਿਆ ਵੀ ਉਦੋਂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਫਿਰ ਡਾਂਗ ਮਾਰੀ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਗੇ ਸਿੱਖ ਨਾ ਧੀਰ ਸੰਭਾਲ ਵਾਹ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਰ ਵੇਖੋ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਸਿੱਖ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੱਜਦੇ ਡਾਂਗਾਂ ਖਾ ਰਹੇ ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਧੰਨ ਨੇ ਹਨ ਧੰਨ ਹਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇ ਧੰਨ ਹਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖ। ਹਾਂਜੀ ਕੁਤਕਾ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਤਨ ਪੀਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰੇਮ ਨਾਲ ਹੌਲੀ ਜੀ ਮਾਰਦੇ ਹੈ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਮਾਰਦੇ ਪ੍ਰੀਖਿਆ ਹੋ ਰਹੀ ਤਨ ਨੂੰ ਪੀੜ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਟਿਗ ਤੇ ਭਾਗੈ ਹੋਏ ਅਧੀਰ ਪਰ ਟਿਗ ਤੇ ਭਾਗੇ ਨਾ ਹੋਏ ਅਧੀਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਟਿਗ ਤੇ ਭਾਗੈ ਹੋਏ ਅਧੀਰ ਲਾਗੋਂ ਕਈ ਅਧੀਰ ਹੋ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਕਈ ਫਿਰ ਬੈਠੇ ਰਹੇ। ਹਾਂਜੀ ਥੋੜੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਜਬ ਰਹੇ ਥੋੜਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਕਈ ਚਲੇ ਗਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਥੋੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਤਿੰਨ ਪ੍ਰਿਤ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਸ ਬਚ ਕਹੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਜੇ ਤੁਮ ਸਿੱਖ ਬਣੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਉਹ ਭਾਈ ਸਿੱਖੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਸਿੱਖ ਹੋ ਆਇਸ ਮਨ ਹੋ ਕਰਹੋ ਨਾ ਦੇਰੇ ਫਿਰ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਉਹ ਮੰਨੋ ਦੇਰ ਨਾ ਲਾਓ। ਉੱਠ ਆਵਹੁ ਸਭ ਮੋਰ ਪਛੇਰੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਓ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲੋ ਸਾਰੇ।
हाँ जी कह इो गमने गुरु अगेरे ते ए कह के सिख पिछे पिछे तुर पे आप मालक जगत गुरु धन गुरु नानक साहब महाराज अगे अगे तुर पे कीतक रहे सिख तेह थाई थोड़े जे सिख रह गए सन हाँ जी चकित जतक सो पीछे जाही पर झक झक के पिछे पिछे जा रहे सन महाराज सच्चे पातशाह दे सो महाराज हुण की करदे आ संगत जी ए ते आपां अगले दिनां विच सरवण करांगे बस एहो ही बेनती है जिवें भाई लहणा जी धन सतगुरु गुरु अंगद देव जी ने सिख बन के सानू सिख्या दित्ती सिख होना किस तरह का चाहिए कदी भरम च नहीं पैना भरम च नहीं पैना भावना रखनी है महाराज गुरु नानक साहब मनुख नहीं हैं एहो ही भुलेखा पै जाता सच्चे पातशाह पूरे हैं ये वड्डी भावना रखनी है आओ प्यार नाल पंक्ति पढ़िए फिर आपां दास साहब जी तो खिमा मंगेगा सतगुर मेरा पूरा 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 महाराज कृपा करण जिमें सात संग जी साल सराय जौहरी उच्ची उच्ची गाँवदा सी सतगुर नानक पूरा बचन का सूरा महाराज गुरु नानक साहब पूरे धन धन सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहब पूरन हन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी ते भरोसा रखिया करिए डोलिया ना करिए महाराज सानू सिखी दी दात बख्शन होइया भुल्ला चुकां दी खिमा बख्शिश करनी सारियां संगतां गज के फतेह बुलाओ जी वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।